तो कैसा लगा हमारे डेजिकल पर डेज का वीडियो बनाया। हेलो, हम आ चुके हैं खेलने के लिए। ए बुतनी का कुछ भी बोलते। हाँ, कुछ भी हक दिया उसने। वीडियो किधर है? वीडियो ही तो बन रही है। अच्छा, वीडियो ने हक दिया है। अब वीडियो नहीं लेकर आ रहे, जैसे वीडियो बनाने चाहिए। देखिए हम हम ऊपर मारेंगे भाई, हम अखंड मारेंगे। जाने दे उधर सर, उधर सर। फिर मेरे मुंह से वो सुनेगा, ध्यान रखना जो सब बोलते हैं। अबे बुतनी के वो उसमें भी सुनाई दे रहा होगा रे। हाँ, मेरे मुंह से हाँ तू आ गेम खेल। अबे यार कसम तो लेके आना मोबाइल। घटिया ना लगती नहीं है, हेडशॉट भी सीडी लगती। थोड़ा साइड में बैठ के खुर खाना। तो एक मैच हार चुका है। कैसा खट्टा लगा? अबे हमने वो हारा है। अच्छा, वो हार चुका है, कोई दिक्कत नहीं है। कोई दिक्कत नहीं है बिडू, क्योंकि ये मंटप पड़ेगा अभी, देख लो। ये कौन छोकरी है? भूतनी के मंटप पड़ी है, इसको तू बात कर रहा है रे। हाँ, इधर से टैप छोकरी देख, हैं? छोकरी देख, कुछ बात कर। हाँ, मैं छोकरी देख रहा हूँ। छोकरी को वन टैप देख, कुत्ता आ चुका है। अरे बबली इधर। इधर देखो। उस भूतनी वाले ने यूएमपी और डबल बैरल लिए। कोई दिक्कत नहीं। अब इसकी 3 बैरल बनाऊंगा मैं। 3 तू गोली से तू मारेगा, 2 गोली से मैं मारूंगा। तो एक बंदा है तो किसको मारेगा? अबे भूतनी के बाहर आना। ये बॉडी सेट है, मेरे को मत बोलो बॉडी सेट। तो इसमें एक हेड भी लगा है, ध्यान से देखना, पीला कलर का। हम बॉडी और हेड दोनों का मिक्सचर मारते हैं। तुम तो उसी के नशे में रहते हो छोटी का। हम तो 150 रुपये लेगा। क्या है? 500 रुपया लेगा। मत ले, भंगार हो जाएगा। हेडशॉट था ये। कंपनी वाले हमारे ऐसे हैं क्या? फोन पे बात कर रहा है। हैं? फोन पे बात कर रहा है ना। इतना बड़ा हो गया तू? हाँ, जानता नहीं मेरे को? नहीं। ठीक है, अच्छा नहीं जानता। हाँ तो मोबाइल लेकर भाग जाऊंगा फिर मैं तैयो। ओए अतुल मोबाइल दे दे। अरे मैं जानता हूँ। पता महीने में कितना कमाता हूँ? 10,000। क्यों कैसे होता? 10,000 में 2 लगा दे। क्या मारूंगा? अरे कुछ भी मारने की बात कर रहा है। देखो अबे छोटा ने हम इसी के साथ बुझा